ये चला ट्रैक्टर, ये देखो ट्रैक्टर जा रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। ये देखो, ये देखो। और सामने क्या है? ये ट्रक है ये, और ये क्या टक्कर मार दी ट्रक ने ट्रैक्टर को। ओह नो, ट्रक के तो चक्की पहिया ही निकल गया। ट्रैक्टर का क्या हुआ देखते हैं। ओह नो, इसकी तो छतरी ही निकल गई। अब क्या होगा? ये देखो, ये पहिया पलट गया। अब हमें इसको सीधा करना होगा, इसको बनवाना पड़ेगा, रिपेयर करवाना पड़ेगा। ये तुमने क्या किया? मेरे ट्रक को टक्कर मार दी। ये देखो कितना नुकसान हो गया है मेरा। अब इसको बनवाओ। हेलो जेसीबी वाले भैया, जल्दी आइए, यहाँ एक ट्रक और ट्रैक्टर पलट गया है। ये देखो जेसीबी आ रही है। अब हम इसे ट्रक को सीधा करेंगे, पहले ट्रैक्टर को सीधा करेंगे। ये देखो बहुत मेहनत लगने वाली है, बहुत ज्यादा पैसे खर्च होंगे अब तो। ये देखो ट्रैक्टर सीधा हो गया। ये गया ट्रैक्टर। ट्रैक्टर में तो ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन ट्रक तो चल ही नहीं पाएगा। इसका एक पहिया ही निकल गया है। ये देखो कितना बड़ा ट्रक है, इसको भी सीधा करना पड़ेगा। बहुत बड़ा ट्रक है ये तो। ओह नो, कितना ज्यादा नुकसान हो गया। ये देखो ये भी सीधा हो गया। अब हमें क्या करना होगा? अब हमें इससे मैकेनिक के पास ले जाना होगा, इसे बनवाना होगा। इसका एक पहिया निकल गया है। ये देखो इसमें तो एक पहिया ही नहीं है, 3 पहिए का ट्रक हो गया है ये। चलो इसको लेके चलते हैं। ये देखो बार बार निकल जा रहा है, टोचन करना पड़ रहा है, हमें खींचनी पड़ रही है। ट्रैक्टर से हम ट्रक को खींच रहे हैं। ये देखो बार बार निकल जा रहा है, फिर भी काम कर गया ये तरीका हमारा। चलो चलते हैं मैकेनिक के पास। ये क्या, ये तो फिर से निकल गया। आज कितनी परेशानियां उठानी पड़ रही हैं हम लोग को। ये देखो ये जा रहा है। ये क्या, इसका पिछला पहिया भी नहीं घूम रहा है। मुझे लगता है ट्रक बिल्कुल खराब हो चुका है। ये देखो मैकेनिक के पास हम आ गए हैं। ये लगा पहिया, देखो ट्रक का पहिया लगा देंगे। ये देखो पीछे वाला पहिया भी चल रहा है, बन गया ट्रक। देखो ट्रैक्टर की बारी है। ये देखो इसकी भी छतरी लगा दी हमने। ट्रैक्टर भी बन गया है, सारी गाड़ियां बन गई हैं। ये देखो, लेकिन आज टक्कर बहुत तगड़ी थी। आज तो हमने बहुत पैसे खर्च कर दिए।